बारिश हो गई। लोकेशन दीजिए। बारिश हो गई। बारिश हो गई है जी, बारिश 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 हो गई। यहाँ पे अक्सर बारिश होती रहती है और बादल ऐसे आए रहते हैं बिल्कुल, क्योंकि हाई फ्लोर पे हैं तो बादल भी ऐसे लगते हैं कि हमारे पास ही हैं, और कई दफ़ा हम बादलों में भी होते हैं। ये जो आपको धुंधला सा पीछे से बिल्डिंग नज़र आ रही है, इसकी वजह से कि वहाँ बारिश हो रही है। बारिश की लेयर्स बनती जा रही है तो फिर काम हो जाता है। वो दूर अगर आप देखें तो यहाँ पे सूरज निकला हुआ, ये देखें लाइट। यहाँ ये एक बिल्डिंग नज़र आ रही है तो उसके ऊपर सूरज की रोशनी, क्योंकि वहाँ बारिश नहीं हो रही, वहाँ सूरज है।